नंबर 1, काला तिल बालों को समय से पहले सफेद होने से बचाता है और कैल्शियम से हड्डियों को मजबूत करता है। नंबर 2, अनार के दाने खून बढ़ाते हैं और दिल की सेहत सुधारते हैं। नंबर 3, ओट्स कोलेस्ट्रॉल कम करते हैं और दिल को हेल्दी रखते हैं। नंबर 4, मशरूम विटामिन डी का बेहतरीन स्रोत हैं और इम्यूनिटी मजबूत करते हैं। नंबर 5, अदरक सर्दी खांसी से बचाता है और ब्लड सर्कुलेशन बेहतर करता है।